स्कूल की छुट्टी हुई। आसमान में काले बादल छा गए। हल्की बारिश शुरू हुई। सब बच्चे जल्दी जल्दी घर भाग गए। कबीर बस स्टॉप पर अकेला खड़ा था। उसके पास छाता नहीं था। तभी एक लड़का दौड़ता हुआ आया। उसने मुस्कुराकर अपना छाता आगे बढ़ाया। दोनों एक छाते के नीचे भीगते हुए हंसते हंसते साथ चल पड़े। घर के पास पहुंचकर कबीर बोला, तुम यहीं रहते हो? लड़का मुस्कुराया, नहीं, पर दोस्ती यहीं रहती है। कबीर पलटा। वो लड़का जा चुका था। उसके हाथ में छाता था जिस पर लिखा था, बी काइंड।